हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। तो मैं आपको जो इस वीडियो के अंदर एक न्यू ट्रिक को लेके आया हूँ। इस ट्रिक से आपका जो होगा क्या कि आपका जो फोन का स्पीकर में मतलब कचरा या पानी की वजह से आपका जो स्पीकर है वो खराब हो जाता है, आवाज नहीं आती है। तो आप उसको जो है फोन के अंदर से ही कैसे ठीक करोगे। एक फोन में एक नया मतलब ऐप आया है, जिस ऐप को मतलब यूज करने के बाद जो है आपका जो है फोन का कचरा या पानी कुछ भी गया हो, अगर आपके फोन में आवाज नहीं आ रही है तो वो भी आने लग जाएगी। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, जिससे हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले आपको देखने को मिल जाए। और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दें। तो फ्रेंड्स, मैं उस ऐप को बताने से पहले मैं आपको बता दूं कि उस ऐप को कैसे यूज करते हैं। मैं उसका फिर आपको बता दूंगा कहाँ से इंस्टॉल करना है, कहाँ से नहीं करना है। तो सिंपली ये जो है ऐप है, इसको जो है क्या करना है, इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद एक ऑप्शन मिलेगा क्लीन स्पीकर, आपको जो है इस पे क्लिक कर देना है। इससे ऐप में सिंपली आपको बस यही करना है कि आपको ये क्लीन स्पीकर वाला ऑप्शन मिल रहा होगा, आपको इस पे क्लिक करना है। इससे पानी कचरा जो भी गया होगा आपके फोन में वो ऑटोमेटिकली जो है क्लीन हो जाएगा। मतलब आपका फोन में जितना आवाज नहीं आ रही है तो वो भी आवाज आने लग जाएगी। अगर आप ये वीडियो देख रहे हो, इसकी भी आवाज आपको नहीं आ रही है तो वो भी आवाज आपको इस ऐप को यूज करने के बाद आने लगेगी। तो फ्रेंड्स, आपको कुछ नहीं करना है, क्लीन स्पीकर पे क्लिक करने के बाद ऑटोमेटिकली ये जो है सर्कल चलेगा, लोडिंग चलेगा, क्लीन करेगा ये आपके फोन को। आपको कुछ नहीं करना है, आपको फुल जो है क्लीन होने तक का वेट करना है। फिर उसके बाद जो है आपको फ्रेंड्स 2-3 बार जो है ये करना है। मतलब 2-3 बार जो है ऐसा आपको क्लीन स्पीकर पे क्लिक कर करके इसको फुल कर लेना, मतलब फुल क्लीन कर लेना है 2-3 बार ट्राई करके। उसके बाद जो है आपके फोन का जो कचरा पानी जो भी होगा वो क्लीन हो जाएगा। और फ्रेंड्स बता दूं कि मैं इसमें एक सॉन्ग आता है, बहुत जोरों से बजता है, जो स्पीकर के थ्रू आता है और मैं उसको सुना नहीं सकता। आप उस ऐप को यूज करोगे तो आपको पता चल जाएगा। मैं सुना इसलिए नहीं सकता कि कॉपीराइट स्ट्राइक की वजह से यूट्यूब दे सकता है, तो मैं नहीं बता सकता, मतलब नहीं सुना सकता उस मतलब सॉन्ग को। तो आपको ये 2-3 बार ट्राई करना है। रीस्टार्ट पे क्लिक करने के बाद मतलब रीस्टार्ट करें 2-3 बार, इसको जो है इसको क्लीन कर लें। इसको क्लीन करने के बाद आपका 100% फोन का स्पीकर जो है ठीक हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, इस ऐप का नाम बता देता हूँ। सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर में आपको सर्च करना है फोन स्पीकर। आपको जो है सिंपली करना है स्पीकर क्लीनर या फोन स्पीकर क्लीनर, कुछ भी। स्पीकर क्लीनर को करने के बाद इस ऐप को जो है इंस्टॉल कर लेना है। इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद क्लीन स्पीकर पे क्लिक करने के बाद जो है इसको 2-3 बार ट्राई करना है। उसके बाद जो है आपका पानी वाटर जो भी था वो साफ हो